लघुचाप जनित लगाण वर्षा हेबा जुगु बालेश्वर सहर जलमग्न हो जाइछि। विशेषकर बालेश्वर बसस्टाण्डु रेमुणा गुलेई रास्तार नुआसाही छक निकटरे रास्ताटी संपूर्ण बुड़ी रही जोगु यातायात घोर असुविधा सृष्टि होइछि। ସେହି ରାସ୍ତା ଦେଇ ପ୍ରତ୍ୟହ ହଜାର ହଜାର ଲୋକ ସହିତ ଯାନବାହନ ଯାତାୟାତ କରିଥାନ୍ତି। ଆଜିର ଏହି ପାଣି ବିତ୍ପାତ ପାଇଁ ସ୍କୁଲ ଯାଉଥିବା ପିଲା, ଅଫିସ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଯାଉଥିବା କର୍ମଚାରୀମାନେ ସେଠାରେ ଅଟକି ରହିଥିଲେ। ରାସ୍ତା ପାର୍ଶ୍ୱରେ ଥିବା ଦୋକାନ ଘରଗୁଡ଼ିକରେ ପାଣି ପଶି ଯାଇଥିଲା। ଜରୁରୀକାଳୀନ ସେବା ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଅସୁବିଧାରେ ଏହି ରାସ୍ତା ପାର ହେଉଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା। ଦୂରଦୂରାନ୍ତରୁ ଆସିଥିବା ଗାଡ଼ିର ଯାତ୍ରୀମାନେ ମଧ୍ୟ ନାହିଁ ନଥିବା ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହୋଇଥିଲେ। ସ୍ଥାନୀୟ ବାସିନ୍ଦାଙ୍କ କହିବା ଅନୁସାରେ ବର୍ଷା ହେଲେ ଏହି ରାସ୍ତା ଉପରେ ପାଣି ଚାଲେ, ତାର କାରଣ ମଧ୍ୟ ପରିପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି। ये जगह दुईटा विधायक विभाग रे जाउछि। आज की माने वर्ष वर्ष धरिकी जेतेबेले चारि पाख घर हो गला, ड्रेनेज रो सिस्टम रहिला नाही, पानी बुड़िला। एई वर्ष 3 थर एटा बुड़ी साराणी, तथापि प्रशासन किंबा कौनसी नागरिक मंच ये किछि करि नाहंती। पुल तैयारी हेले सेतिरे एते पानी जाई परिबो कि? ये पानी आसुचु आपणकर सरस्वतीपुर इलाकारु, से पानीटा यही पुल रे कटि पारिबो कि? सुव्यवस्था बहुत बड़ बड़ बाबू अच्छी, बहुत बफर्स ना कौन सेगुड़ा कि फोकस इंडिया रे तांको ना सब बाहर। हाँ, 25 विधायक भितर सी विधायक होती सांसद। हाँ, आउ सेमाने जदि चिंता करेंगे खूब भल हाँ। आम छोटकटिया लोक कौन चिंता करूँ आज्ञा? या दायी एक्चुअली पब्लिक भी दायी, एडमिनिस्ट्रेशन भी दायी। एडमिनिस्ट्रेशन निजे देखा दरकार। ये पानी टोटाली आपणकर तामुलिया गेट कुरुड़ा आड़ू ज्योति हस्पिटाल आड़ू पानी आसी टोटाल सर्कुलेशन माने ड्रेन सर्कुलेशन हो पार ना, जहाँकि लोक भी किसी माने सरकारी जगह को माड़ी बस जहाँ कि एडमिनिस्ट्रेशन से देखी मापी सर्कुलेशन पानी सर्कुलेशन काटिले से रास्ता आराम से जीव कट। लोक प्रॉब्लम अच्छी जहाँकि एडमिनिस्ट्रेशन से देखुना। एडमिनिस्ट्रेशन आप जदि सरकार नजर देवे एक्चुअली लोकंर प्रॉब्लम किसी हम ना, यातायात रास्ता क्लीयर रही, सर्कुलेशन भी ठीक रही। मनीष बहुत प्रॉब्लम पड़े। स्कूल छोट छुआ स्कूल जावा, आज स्कूल छुट्टी अच्छी दीपावली किंतु जो स्कूल को खुला रही छुआ तो स्कूल जापारती। एपटे गले आपंकर से जो सारामपुर रास्ता बालेश्वर कॉलेज देखिए से भी बुड़ी रोचे। गुड़ीपदा से पब्लिक गाँव से तो गरीब लोक अच्छे से भी पानी पशिकी रोचे। पानी सर्कुलेशन टोटाली ड्रेनेज ही ना। पुल जो तैयारी पानी एक्चुअली सर्कुलेशन हम आपंकर जो नुआसाही मशाणीपदा बड़ पुल अच्छी से जीव कि तो ड्रेनेज है। एपटे भी पानी हो पार कि तो ड्रेन ना टोटाल सिस्टम पानी जीवाई कौट रास्ता ही ना। आपणकर धरी नियंतु कुरुड़ा छक ज्योति हस्पिटाल बैक साइड रू पानी जदि एटी आसी पहुँचो ताले पानी जीव कुआडे? आमर तो एपटे आपणकर गुड़ीपदा भास्करगंज ये पानी सब सर्कुलेशन ठीक नरला से रास्ता पानी पची लोक घरे सब पानी पशि, ड्रेनेज पानी सब घरे पशु लोक घरे आंटी आंटी पानी। आम ये तो बर्तमान टे जाओ कम अच्छी पूरा भूर आसती मुझे देखापी अंटे पानी पुल पाखे। देखो अपारक जो आज समस्या होती ये टाउन एक्सपेंशन होती, लोक मैंने घर करुँच किंतु ड्रेनेज कौन प्रकार प्लान ना। सबुठारु बड़ कथा होची हमर जो टाउन प्लानिंग रो जो रूल रेगुलेशन अच्छी ताकू ना लोक मानुचंती, ना टाउन प्लानिंग रो जो माने एप्रूव करूचंती ना से माने मानुचंती। पैसा खाई काम करूचंती, माने इच्छा हेले भी ड्रेन छाड़ू ना, जहाँ फल आज ये समस्या भोगिया पड़ुची। ये जो पुलटा आज्ञा देखुं ये जो निष्कासन होता बहुत आगु था। आम या प्रतिवाद करूँ, रास्ता रोक करने आम धमक देलु, जहाँ फल प्रशासन आपको पुलटा को बड़ करता। ये पानी सब कोठु आसुची? एते पानी ये पानी सब एक्चुअली कुरुड़ा आपणकर कुरुड़ारू पानी आसुची, आपणकर शुभारामपुर पानी आसुची, विभिन्न एरिया रो ये सब पानी एपटे निष्कासन होउची। जेहेतु एटा डाउन एरिया तेणु एपटे निष्कासन होउची पानी। एठी आज्ञा जनप्रतिनिधि जे अछंती एमाने होचंती अपारक, ता नहेले ताको निज एरिया रो ये समस्या को आमे आज पर्यंत केबे कानरे सुनी नाउ जे एमाने सेटा को एमाने कोठी गोटे उपस्थापन करिसंती बा आर डेवलपमेंट स्टेप किसी नहीं से भाई किसी स्टेप आज मतलब आम शुणुनु कि देखिनु। मो मतरे मु पर्सनाली मु डिसाइड करिछि जे आमे मु एटा को हाईकोर्ट रे चैलेंज करी गोटे रिट पिटिशन करवा पब्लिक इंटरेस्ट रे। जदि ता नहेले हमर ए आकर कलेक्टर ऊपर कोनोसी भरोसा नहीं, जनप्रतिनिधि ऊपर कोनोसी भरोसा नहीं। आमे कहीं भाबी पारुनु जे से यार समस्या करि परिबे। यार महानाळर आवश्यकता तुरंत रहिछि, दी साइड रे महानाळ होबा दरकार एवं से महानाळ जाके कनेक्ट होबा दरकार। रामेश्वर मंदिर जो पुल अच्छी से कनेक्ट होबा दरकार, ताले समाधान हो पार। आप देखुए से जो फुटिकिया ड्रेन करके आणुचंती से ड्रेन कौन बन्या जल निष्कासन हम? ଏହି ରାସ୍ତାଟି ବାଲେଶ୍ୱର ଲାଇଫ୍ ଲାଇନ୍ ହୋଇଥିବାରୁ
पानी निष्कासनर समाधान ପାଇଁ ଯଥାଶୀଘ୍ର जनप्रतिनिधि ଏବଂ जिला प्रशासन दृष्टि दियंतु ବୋଲି ସାଧାରଣରେ ଦାବି ହୋଇଛି।